दिनों का राज्य। एक राजकुमार और उनके दोस्तों की कहानी आज सुनाऊंगा आप लोगों को। नमस्कार। एक राजकुमार थे, स्कूल में पढ़ने के लिए जाते थे तो वहाँ 5-7 मित्र हो गए। अनेक प्रजा के लोग भी पढ़ने जाते थे। सभी बालक साथ साथ पढ़ने आपस में मित्रता कर ली। उन बालकों ने कहा, देखो आप राजकुमार हो, राजगद्दी के मालिक हो, आज आप प्रेम स्नेह अपनापन करते हो, राजगद्दी होने पर ऐसा निभाओगे तब हम समझेंगे कि मित्रता है, नहीं तो क्या है। यहाँ हमारा राज्य है, वहाँ आपका राज्य है, राज्य सबके ही है। ठीक बात है, ये बड़ी अच्छी बात है। बड़े हो गए, अब राजगद्दी हो गई। 1-2 वर्ष हो गए, राज्य अच्छी तरह जम गया। वहाँ अपने एक मित्र को बुलाया और कहा कि देखो भैया, तुम्हें याद है कि तुमने कहा था कि राजा बन जाओ फिर मित्रता निभाओ तब समझे। तो तुम्हारे को हम 3 दिन के लिए राज्य देते हैं, राजगद्दी पर आपका बिठाएंगे और यहाँ पर राज्य करो। तो वह बोला, अन्नदाता, हम तो प्रजा हैं। वह बालकपन की बात थी, हम नहीं चाहते हैं कि राजा तो आप ही हो। बहुत आग्रह किया तो राजा ने कहा, नहीं ऐसा नहीं होगा, 3 दिन के लिए लेना ही पड़ेगा। तो उसने ले लिया। अब वह मित्र राजगद्दी पर बैठा तो उसने कहा, भाई मैं राजा हो गया हूँ, बहुत अच्छी बात है। ठाट बाट खाना पीना ऐश आराम राजा जैसे करे वैसा सब आराम किया। जहाँ कहीं सुंदर स्थान था सिर सपाटा किया और वहाँ गया राजा पन्ने सुख भोगा। अब दूसरे दिन रात्रि हुई कि वह बोला, हम तो राजमहल में जाएंगे। बड़ी मुश्किल हुई। अब वह रानी थी, उसने कहा कि मैं कोई गधी की स्त्री तो हूं नहीं। वह बड़ी श्रेष्ठ पतिव्रता थी, पर उस राजा ने कहा कि अभी राजा मैं हूं तो वह मेरी स्त्री है। जाऊंगा मैं तो वहां गुरु जी थे, कुल गुरु ब्राह्मण देवता। उनसे महारानी ने पूछवाया कि अब मैं क्या करूं। गुरु महाराज ने कहा, बेटा तुम चिंता मत करो, हम सब ठीक कर देंगे। उसने पूछा कि आप महलों में जाना चाहते हैं? हाँ सर। ठीक है, तो भाई महाराज की तैयारी करो, श्रृंगार करो। नाई को 3-4 घंटा लगा दिया। अरे ऐसा क्या करते हो महाराज, राजाओं की बात है, यह जल्दी हजामत कैसे हो जाए, साधारण आदमी की तरह कैसे होगी। हजामत लंबी कर दी, बहुत देर लगा दी। फिर पोशाक पहनाने वाला आदमी आया, लो सा पोशाक पहनो। बढ़िया बढ़िया पोशाक पहनाई, गुलाब अतर तेल फूले लगाया, खूब अच्छी तरह से श्रृंगार किया। श्रृंगार में ही रात बीत गई पूरी। अब सुबह हो गया, कहाँ जाओगे महाराज, अब कहाँ जाओगे। रात तो बीत गई और यह दिन था अंतिम। दिन पूरा हुआ तो साहब अब राजगद्दी आपकी नहीं रही। अब दूसरे मित्र को बुलाया कि देखो भैया, 3 दिन का राज्य तुम्हारे को देंगे। हम एक मित्र को तो दे दिए, तुम्हारे को भी अब देंगे। उसने कहा, ना महाराज, मैं राज्य लेने वास्ते नहीं कहता था, वह बचपन की बात थी, हमारी इच्छा नहीं है। इच्छा हो चाहे नहीं हो, राज्य लेना पड़ेगा। परंतु सुनो, राजा आप बन गए, पर जैसे गृहस्थ अपने अपने घर का मालिक आप होता है, ऐसे मैं ही, मेरी स्त्री है, मेरा धन, मेरा घर, वह तो मेरा है। एक गृहस्थ हूँ, मैं भी आपके राज्य में, राज्य सब आपका है। बहुत अच्छी बात, ज्यादा आग्रह किया तो ले लो, ले लिया। अब राज्य मिलते ही पूछा कि मेरा कितना अधिकार है।
कि महाराज सब फौज पर, सब पलटन पर, संपूर्ण धन और संपूर्ण पृथ्वी पर आपका राज। ठीक है, विश्वासी आदमियों को भेजा। ऐसे 10-20 आदमियों से पर्ची पहले से कर रखा था। उनको बुलाकर एक एक को कहा तुम वहां जाओ, किस किस के क्या तकलीफ है सब खबर लाओ। क्या क्या तकलीफ है? पानी नहीं है, कहीं खेत नहीं है किसी के पास, किसी के घर नहीं है, कहीं प्याऊ नहीं है, कहीं कुआं नहीं है, कहीं पाठशाला नहीं है, कहीं धर्मशाला नहीं है। ऐसे पूछवाया सबसे और खबर लेकर जल्दी आओ, कल ही आ जाओ। ऊँट ले जाओ, हाथी ले जाओ, चाय सोल ले जाओ, खबर लाओ जल्दी और लिस्ट बना ला। दूसरे दिन आ गई लिस्ट। ऐसे ऐसे अमुक अमुक गाँव में अमुक अमुक चीज की कमी है। तुरंत हुक्म दिया कि सब तैयारी हो जाए, सब गांव में जहाँ जो कमी है वह पूर्ति हो जाए। राज्य की तरफ से कुएं बना दिए गए जाए, तालाब बना दिया जाए, सदावर्त लगा दिया जाए, पाठशाला बनाई दी जाए, धर्मशाला बना दी जाए, गरीबों के रहने के लिए मकान आदि बना दिए जाए। ऐसे हुक्म दे दिया। खजाजी को कह दिया कि खर्च करो, लगाओ सब जगह ठीक तरह से। अब राजा का हुक्म है गया, लोग गए सैकड़ों हजारों, 3 दिन पूरे हुए। इतने में सब प्रबंध कर दिया और समाचार आने लगे कि इतना इतना काम हुआ है, इतना इतना बाकी रहा है, इतना हो गया है, जल्दी करो, पूरा करो जल्दी। 3 दिन पूरे हुए और राजा साहब से इस मित्र ने कहा अब जय राम जी की, संभालो अपना राज्य। कहते हैं नहीं, तुम्हारे को हम मंत्री बनाएंगे, सदा के लिए रखेंगे, राजगद्दी पर मैं बैठ जाऊं, पर तुम्हारे जैसी हमारी बुद्धि ही पैदा नहीं हुई। राज्य मिल गया पर दुनिया की रक्षा के लिए आपने ध्यान दिया, आपको मंत्री बनाऊंगा। अब राजा तो नाम मात्र का रहा और सदा के लिए मित्र, विश्वास पात्र मंत्री बन गया। ऐसे ही आपको और हमारे को भी ये यहाँ का राज्य मिला है 3 दिन के लिए, बाल्यावस्था, युवावस्था और वृद्धावस्था। ऐसे 3 दिन के लिए अब जो रुपया संग्रह करेंगे, भोग भोगेंगे, उनकी तो हजामत हो रही है। और जो दूसरे मित्र था उसकी तरह हम सेवा करें। भाई सबका प्रबंध कैसे हो, हमारे पास धन संपत्ति, वैभव, विद्या, योग्यता, अधिकार जो कुछ है उससे सबकी सेवा कैसे हो। सबकी सेवा करो तो भगवान कहते हैं, भगवान भक्तन को दास, मैं हूँ भगत का मुकुट मणि। बोलो श्री कृष्ण चंद्र भगवान की जय।